الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدنا علما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم اور وعدہ فرمایا اللہ نے اہل ایمان دے نال کہ تواڈے چوں جو ایمان لے آئے اور عمل اچھے کرتے رہے البتہ ضرور اسی انہاں نوں خلیفہ بناواں گے زمین تے جس طرح انہاں تو پہلے لوگاں نوں زمین تے خلیفہ بنایا گیا سامعین محترم
اللہ احکام الحاکمین دی حمد و ثنا دے بعد بے شمار لا تعداد درود و سلام امام الانبیاء امام الحرمین سید سبالین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی تے صاحب اور عزیز ساتھیو آج دے اس عظیم و شان خطبہ جمعہ دے اندر میں انشاءاللہ الرحمن آمینہ دلال علیہ الصلات والسلام کے خلفائے راشدین جنہاں دے متعلق پیارے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین کہ لوگوں میری سنت اور میرا طریقہ بھی اپناؤ اور میرے صحابہ جو جڑے خلفاء راشدین نے یعنی آپ نے چار خلیفے نے حضور علیہ السلام نے دنیا تو رحلت فرمان کے بعد آپ نے خلیفہ افضل نے جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور خلیفہ دوم سیدنا جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اور خلیفہ ثالث سیدنا جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اور خلیفہ چہارم سیدنا جناب علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ اے آپ کے چار خلیفے نے جنہوں خلفائے راشدین دے نام نال اسلام دی تاریخ اندر یاد رکھیا جاتا ہے تو میں اللہ دے پاک پیغمبر علیہ السلام دے ان چار خلیفیاں دا بڑے اختصار نال تذکرہ خیر کرنا چاہنا کیونکہ پیارے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا ہے میرے بعد 30 سال تک خلافت رہے گی یعنی حضرت صدیق اکبر دے کوئی 2.25 سال خلافت دا دور ہے جناب فاروق اعظم دا دور اقتدار کوئی تقریباً 10 سال ہے پیارے عثمان دا دور اقتدار کوئی 12 سال سے قریب ہے اور حضرت علی المرتضیٰ دا دور خلافت کم و بیش 6 سال ہے یعنی حضور علیہ السلام نے ایک ترتیب آپ نے پہلے ہی لگا دی تھی ہے آئیے ذرا اللہ ذوالجلال والاکرام کے قرآن پاک کے الفاظ سے توجہ فرمانا رب العالمین نے ان لوگوں نے وعدہ فرمایا قرآن بھی زبانوں سے مات فرمانا اللہ ذوالجلال والاکرام فرماتے ہیں اے میرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرماتے ہو اللہ فرماتے ہیں وعد اللہ الذین آمنوا
وَحَقَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا وَمَن كَفَرَ بَعْدَ ذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. اللہ ذل جلالہ والے کرام پیارے پیغمبر علی سلام دے ایک چار خلیفے جڑے نے اللہ ذل جلالہ انہاں دی طرف اشارہ فرما رہا ہے کہ اہل ایمان وچوں اللہ نے انہاں مومناں نال وعدہ فرمایا ہے انہاں نیک عمل کرن والیاں نال اللہ دا وعدہ ہے کہ اللہ ذل جلال سرور با ضرور انہاں نوں زمین تے خلیفہ بنان گے اللہ انہاں نوں زمین تے جانشین بنان گے اینا عظیم لوگاں جو میرے آقا دی صلوات و سلام دے پروانے جو کائنات امام پیغمبر علی سلام دے منن والے جو پہلا نمبر جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی یاد ہو کہہ دو رضی اللہ تعالی ایک لائٹ بند کر دو ایک کیمرے دی لائٹ بند کرو کو چلاؤ اللہ ذل جلالہ والے کرام نے پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اینا چار خلفاء راشدین وچوں ایک آپ دا خلیفہ سیدنا جناب ابو بکر صدیق نے رضی اللہ تعالی عنہ اور جان دیو نا کون جناب صدیق اکبر میں کہ جڑے قدم قدم تے میرے نبی دے ہمراہ نظر آوندے میں یار ابو بکر صدیق خلیفہ افضل نے جنہ میرے نبی تو اپنا مال قربان کر دیتا ہے جنہ مصطفیٰ تو اپنے وطن قربان کر دیتے ہیں جنہ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام تو تن من تن دیا قربانیاں دین تو گریز نہیں کیتا ہے اور کون جناب صدیق نے جنہ کے متعلق کائنات امام پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا ہے میرے آقا علیہ السلام فرماندے ہیں ابو بکر تو وہ خوش نصیب بندہ ہوئے گا جدن قیامت دا دن ہوئے گا جدن اللہ دی عدالت لگ جائے گی اید سامنے جنت دروازے نظر آ رہے ہوں گے اے آٹھ دروازے جنت کنے دروازے اٹھ دروازے جنت ابو بکر کوئی بندہ ایسا ہوئے گا کہ جنو جنت ایک دروازے جو آواز آئے گی آجا بھئی میرے جو گزر کے جنت چلا جا کوئی بندہ ایسا ہوئے گا جنو جنت دو دروازیاں جو آوازاں پہن گیا کوئی آکھے گا میرے جو لنگ جا کوئی آکھے گا میرے جو لنگ جا اے کائنات امام پیغمبر پیغمبر علی سلام فرماندے نے اے میرے پیارے ابو بکر تو پوری میری امت وچوں واحد و شخص ہوئے گا تیریاں نیکیاں انیاں نے تو دنیا چ اپنا مال وی دتا ہے مصطفیٰ تو اپنا وطن وی قربان کیتا ہے سفر وچ نبی دے نال حشر وچ نبی دے نال دکھ وچ نبی دے نال سکھ نبی دے نال ابو بکر تیرے سلام تے انہیں احسان میری پوری
उम्मत विचों तो वाहिद बंदा होएगा के जिन्हों जन्नत अठे दरवाजे आवाजा मारनगे अबू बकर मेरे चो गुजर जा। जन्नत अठे दरवाजियां चो आवाजा आउनगियां कोई आखेगा अबू बकर मेरे चो गुजर के जन्नत दाखिल हो जा, कोई आखेगा अबू बकर मेरे चो गुजर के जन्नत दाखिल हो जा। परवाने हो कुरान दे हो मैं कुर्बान जामा चक्का दे पीर रब दे हबीब जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात इमाम पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते सहाबा इन्ना सहाबा जो खलीफा अव्वल सैयदना जनाब सिद्दीक अकबर ने रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दा सहाबी है के जिन्ना नु अल्लाह जुल जलाल वली कराम ने ए शान ते मर्तबा अता फरमाया। एक दिन मेरे हक अली सलाम एंड ना मजमा आम लगा सुभान अल्लाह हुजूर मिंबर पे में सामने से आबा खड़े और टिश्यू मंगवा दे हां सामने से आबा खड़े हैं हुजूर अली सलाम दिया एंड नजरा भइया सहाबा दे अंदर आ फरमान देने सहाबियो एक गल दसो ना हदीस दे अल्फाज की ने प्यारे पैगंबर अली सलाम फरमाते ने मन असबाह मिन कुमल यौम साइमन सहाबियो तुहाडे सारेयां चो कोई बंदा ऐसा है वे कि जेड़ा आज रोजा रख के आया होए मजमाए आम लगाए कोई ऐसा बंदा है वे जेड़ा रोजा रख के आया है काला अबू बकर आना या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे मजमे जो कोई नहीं खड़ा हो यार मैं कुर्बान जामा मेरा सिद्दीक खड़ा हो गया है ध्यान लगे सोने हो आज मैं रोजा रख के आया हूँ। अबू बकर कह लगे सोने हो मैं रोजा रख के आया हूँ मेरे पास पैगंबर अली सलाम ने फिर सवाल कर लिया है आ फरमाते ने सहाबियों कल ये दसो ना मन तापे आमिर को मलियाओ मां जनाजा कर है वे कोई बंदा के जिन्ने आज किसे दा जनाजा भी पढ़या हुए अबू बकर खड़े हो गए ने सोने हो मैं जनाजा पढ़ के आया मां मेरे आका ने तीसरी मर्तबा फरमाया फमन अता मामिन को मोलियो मां मिसकीन अच्छा मजमे च है वे कोई ऐसा बंदा के जेड़ा आज किसे मिसकीन बंदे नो किसे माड़े गरीब नो खाना खिला के आया हो सारा मजमा सन्नाटा छाया पूरे मजमे जो मेरा सिद्दीक खड़ा हो गया है आका मैं एक मिसकीन बंदे नो खाना खिला के आया हूँ कायनात इमाम पैगंबर अली सलाम एक और सवाल कर दे फरमान आता मिल को मोलियो मां मरीसा अच्छा कोई बंदा तुहाडे जो ऐसा है वे जेड़ा आज किसे बीमार दी बीमार कुर्सी करके आया होए सियापा सारे बैठे ने कोई सियासी नहीं खड़ा होया कल्ला मेरा सिद्दीक खड़ा होया है अल्लाह दे प्यारे नबी मैं बीमार दी बीमार कुर्सी करके आया हूं मेरे आका फरमाते ने अबू बकर जिस बंदे विच इनिया खूबियां होन ओ बंदा जन्नती हुंदा है। अबू बकर इनिया खूबियां इन्ने खसास तेरे अंदर जमा ने एदा मतलब ए अबू बकर तू जन्नती है ए जन्नतियां वाले अमाल जेड़े तू कर रहा है मेरे भाई मेरे बरादर कौन अबू बकर खलीफा अव्वल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और अबू बकर जेड़ा ना
ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਮਾਣਾ ਹੀ ਇਹ ਆ ਨੇਕੀਆਂ ਦਾ ਬਾਪ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇਕੀਆਂ ਦਾ ਬਾਪ, ਨੇਕੀਆਂ ਦਾ ਮਜਮੂਆ, ਨੇਕੀਆਂ ਦਾ ਗੁਲਦਸਤਾ ਅਬੂ ਬਕਰ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਕੌਣ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇ ਨੇਕੀਆਂ ਚ ਅੱਗੇ ਵੱਧਦੇ ਨੇ, ਨੇਕੀਆਂ ਚ ਪਹਿਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਬੂ ਬਕਰ, ਨੇਕੀਆਂ ਵਿੱਚ ਜਲਦੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਹਜ਼ੂਰ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਨ ਪਿਆਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਹਜ਼ੂਰ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਆਪ ਨੇ ਨਾ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ, ਸਹਾਬੀਓ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬੜਾ ਡੱਡ ਹੈ, ਮੁਕਾਬਲਾ ਬੜਾ ਸਖਤ ਹੈ, ਸਹਾਬੀਓ ਲਿਆਓ ਨਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਸਭ ਕੁਝ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿਓ। ਮੁਖਾਲਿਫ ਬੜਾ ਤਾਕਤਵਰ ਹੈ, ਸਹਾਬੀਓ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਕੁਰਬਾਨੀ ਆਂਦੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਇਆ ਹੈ ਤੇ ਮਜਮਾ ਆਮ ਵਿੱਚ ਸਿਆਪਾ ਉੱਠ ਕੇ ਜਾਣ ਲੱਗ ਪੈ। ਕਿੱਧਰ ਚੰਦੇ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਆ? ਨਾ ਨਾ, ਜੋ ਕੁਝ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਹੈ ਸੀ ਸਹਾਬਾ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਗਏ। ਯਾਨੀ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਜੋ ਕੁਝ ਹੈ ਵੇ ਸਹਾਬਾ ਘਰਾਂ ਚੋਂ ਲੈਣ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ। ਔਰ ਇਸ ਮਜਮਾ ਆਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਨਾਬੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਵੀ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ, ਜਨਾਬੇ ਉਮਰ ਵੀ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਆਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਨਾ ਕੋਈ ਚਾਰ ਟਕੇ ਪੈ ਸਨ, ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਪੈ ਸਨ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਚ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਅੱਜ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰ। ਸੁਭਾਨ ਸਾਡੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕੌਣ ਨੀ ਜਿਹੜਾ ਕੰਜਰਾਂ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਬਹੁਤੇ ਸੁੱਟਦਾ? ਸਾਡੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਕੌਣ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਬਹੁਤੇ ਪੈਸੇ ਲੁਟਾਉਂਦਾ? ਅਸਾਂ ਮੁਕਾਬਲੇ ਇੰਜ ਦੇ ਕਰਨੇ ਆ, ਨਬੀ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਨੇਕੀਆਂ ਵਿੱਚ ਮੁਕਾਬਲੇ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉਹਨੇ 10 ਊਂਠ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਦੂਜਾ ਸਿਹਾਬੀ ਆਂਦਾ ਮੈਂ 20 ਊਂਠ ਦਿਆਂਗਾ, ਉਹਨੇ 50 ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਮੈਂ 100 ਦਿਆਂਗਾ। ਇਹ ਮੁਕਾਬਲਾ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ, ਨੇਕੀ ਅੰਦਰ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਵਧਣਾ, ਪਹਿਲ ਕਰਨਾ, ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨਾ ਇਹ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ। ਖੈਰ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਉਮਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਅੱਜ 4 ਟਕੇ ਹੈ ਨੇ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਜਾਣ। ਜਦੋਂ ਵੇਹਨੇ ਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਵੱਧ ਗਿਆ, ਜਦੋਂ ਵੇਹਨੇ ਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੀ ਪਹਿਲ ਕਰ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਅਬੂ ਬਕਰ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਾਣ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ। ਜਨਾਬੇ ਉਮਰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਗਏ, ਘਰ ਦਾ ਸਮਾਨ ਅੱਧਾ ਉਠਾਇਆ ਲਿਆ ਕੇ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਚ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਮਰ ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ? ਸੋਨੇ ਜਿੰਨਾ ਘਰ ਦਾ ਸਮਾਨ ਮੈਂ ਅੱਧਾ ਅੱਧਾ ਘਰ ਆਇਆ, ਅੱਧਾ ਘਰ ਛੱਡ ਆਇਆ, ਅੱਧਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕਦਮਾਂ ਚ ਲਿਆ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਇੱਧਰ ਆ ਨਾ ਜਨਾਬ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਨੇ ਇੰਜ ਗੱਠੜੀ ਆਪਣੇ ਕੰਧਿਆਂ ਤੇ ਉਠਾਈ ਹੈ। ਅਬੂ ਬਕਰ ਇੰਜ ਕੰਡ ਪਿੱਛੇ ਇੱਕ ਗੱਠੜੀ ਉਠਾ ਕੇ, ਬਾਬਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਵੀ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਕਦਮ ਰੱਖਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਲਿਆ ਕੇ ਗੱਠੜੀ ਇੰਜ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ। ਓਏ ਸ਼ਾਹਿਦ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੀ ਗੱਠੜੀ ਤੇ ਛੋਟੀ ਹੋਏਗੀ ਪਰ ਸੋਨੇਓ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਜਜ਼ਬੇ ਵੇਖੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਇਮਾਨ ਵੇਖੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੇ ਲਿਆ ਕੇ ਕਦਮਾਂ ਚ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇ ਗੱਠੜੀ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕੀ ਛੱਡ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ? ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸੋਨਿਓ ਤੁਸਾਂ ਛੱਡਣ ਦਾ ਤੇ ਆਖਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਤੁਸਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਜੋ ਹੈ ਵੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾਓ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਜੀ, ਮੈਂ ਘਰ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਨੁੱਕਰਾਂ ਛਾਲ ਮਾਰੀਆਂ ਨੇ, ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਘਰ ਵਿੱਚੋਂ ਲੱਭਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਲਿਆ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਦਮਾਂ ਵਿੱਚ ਢੇਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ।
हुजूर तुसा ये ते फरमाया ही नहीं सी ना भाई घर छड़ के आया जे तुसा फरमाया सी जो कुछ है वे सब कुछ लेके अल्लाह दे राह विच कुर्बान करना है। और मैं एक सीरत दी किताब अंदर पढ़िया है अबू बकर ने अपने गले का कमीज उतार दिता है एक फटिया पुराना टाट अपने गले विच बहमया होया है अपना कमीज भी उतार के लिया के नबी पाक दे कदम चरत देता है ते मैं कुर्बान जावां आमिना दे लाल कोल आसमान तो जनाबे जबरील आ गए ने उंज दा ही लिबास फटिया पुराना पहने है जिवें दा लिबास अबू बकर सिद्दीक ने पहनया होया है। मेरे आका फरमांदे ने जबरील खरीयत है वे नाम अज किंज दा फटिया पुराना लिबास पा के आ गया है। अर्ज करदे ने सोने कायनात दे रब ने आसमाना ते फरिश्तियां नू आर्डर दिता है और जिवें दा लिबास जमीन ते अबू बकर ने पहनया है तुसी भी उंज दा अपना लो। सोनियो ए अबू बकर दे मुतल अल्लाह ने सानू आर्डर फरमाया कि अबू बकर ने सब कुछ लुटा दिता है ते नाल जबरील आंदे ने सोनियो रब्बुल आलमीन दा एक पैगाम लेके आया रब फरमा रहे ने सोनियो अबू बकर नू पुछो कि ते सब कुछ दे के नाराज ते नहीं हो गया अबू बकर अपना घर खाली कर दिता है अल्लाह दे राह विच सब कुछ दे के अबू बकर किते नाराज ते नहीं हो गया अल करदे ने सुनियो वाला मैं अपने रब नाल किवें नाराज हो सकना मां मैं सब कुछ दे के अल्लाह दे राह विच मैं तद भी ओदे ते राजी हां। लोगो कौन अबू बकर रजी अल्लाह ताला अनह खलीफा अव्वल अबू बकर सिद्दीक ने अबू बकर दा माना नेकियां दा बाप नेकियां दा मजमूआ नेकियां दा गुलदस्ता अबू बकर रजी अल्लाह ताला। एक दिन रात दा सन्नाटा रात दी तारीकी है आमिना दे लाल अलैहि सलाम तशरीफ फरमाने मेरी ते तुहाडी अम्मा जान सैयदा आयशा सिद्दीका तय्यबा ताहिरा मुबल्लिगा मुअल्लिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मां आयशा सिद्दीका मेरे आका अली सलाम दे कोल बैठिया ने ते कायनात इमाम पैगंबर अली सलाम इंज लेटे ने मां आयशा दी गोद अंदर सर रखिया ते मेरे नबी आराम कर रहे ने ते सैयदा आयशा दियां नजरां आसमान दे चढ़न वाले इन्हां सितारियां ते टिक गईयां ने ते मां आयशा सितारियां नू वेखी जा रहियां ने ते नाल अर्द करदियां ने सोनियो अज जिवें आसमान दे सितारे टमटमारन ने वाला इन्हां सितारियां ते बराबर भी कयामत नू किसे बंदे दियां नेकियां होणगियां। मेरे आका फरमांदे ने आयशा होएगा एक बंदा ऐसा कि जिहदियां नेकियां आसमान दे सितारियां दे बराबर आका सोने आकी दियां होणगियां। फरमाया उमर दियां होणगियां उमर दियां नेकियां आसमान दे सितारियां दे बराबर होणगियां। अल्लाह दे प्यारे नबी जी अच्छा ठीक है मां जी चुप कर गईयां मेरे आका ने सैयदा आयशा दे चेहरे ते नजरां गड़ियां आप फरमांदे ने आयशा चुप कर गई है अगां गल नहीं हो करदी आका सोने दिल दी गल है
मैं सोचा तुसी मेरे बाप अबू बकर दा नाम लवोगे, आका तुसी ते उमर दा नाम ले आए। अल्लाह अल्लाह मेरे आका ले सलाम फरमांदे ने, आयशा किन्ना ख्याल विच पै गई है। उमर दी सारी जिंदगी दियां नेकियां एक पलड़े विच पा देईए, अबू बकर दी एक रात दियां नेकियां एक पलड़े में छपा दिए, सारी जिंदगी दियां उम्र दियां नेकियां अबू बकर दी एक रात दी नेकियां दा मुकाबला नहीं कर सकदियां। आका केड़ी रात? फरमाया जेड़ी रात अबू बकर ने नबी नाल घर विच गुजारी है। ओ रात जदों हर पासे दुश्मन ही दुश्मन नजर आ रहे सन, यार जान दे ना सौखे दे आंदे यार कई लभ जांदे ने, सौखियां गड़ियां दे सज्जन कई लभ जांदे ने। यार जदों औखा टाइम होए ते फिर पता लगदा है अपने खतीबां दा कौन साथ देंदा है। जब औखियां घाटियां ते औखियां मंजिला हो यार सौखे टाइम जब आ जाए उदों ते कई यार लभ जांदे ने, पर जदों मुश्किल टाइम ते मुश्किल घड़ियां होंदियां ने उदों वेखिया जांदा कौन वफा करदा ते कौन बेवफाइयां करदा है। मेरे आका ने सलाम फरमांदे ने, अबू बकर ने जिहड़ी रात मेरे नाल घर विच गुजारी है जदों हर पासे दुश्मन दे पहरे, हर पासे जना दुश्मन ते काफर तलवारां लहरा रहे सन, उन्हां मुश्किल घाटियां अंदर उस वार अंदर नबी दा साथ दित्ता ते अबू बकर सिद्दीक ने दित्ता है रज़ी अल्लाह ताला कायनात इमाम पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे आका फरमांदे ने, आप फरमांदे ने किड़े पास दिल नो तू लै गई आयशा, किड़े पास दिल नो तू लै गई आयशा, ते किन्ना ख्यालां च पै गई आयशा, तेरे बाप सिद्दीक खट्टी जो खट्टी, तेरे बाप सिद्दीक खट्टी जो खट्टी, मेरे नाल विचार एक रात कट्टी। उमर दियां नेकियां आशा, उमर दियां नेकियां सुन के ना काबर, उमर दियां नेकियां सुन के ना काबर, तेरे अबू दी एक रात दे बराबर। आयशा प्यारी है अबू बकर दी एक रात दियां नेकियां दा मुकाबला उमर दी सारी जिंदगी दियां नेकियां नहीं कर सकदियां। अल्लाह अल्लाह मेरे भाई मेरे बराबर कौन जनाबे सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला। मेरे आका अली सलाम जदों दुनिया तो तशरीफ लै जाना ते हुजूर अली सलाम दे बाद जनाबे सिद्दीक सवा दो साल तक खलीफा रहे। खलीफा अव्वल सवा दो साल तक खिलाफत जनाबे सिद्दीक ने फरमाई है, दो साल तीन महीने ते 11 दिन जनाबे अबू बकर मुसलमाना दे खलीफा अव्वल रहन। 22 जमादी उसानी दी तारीख ते
63 साल की उम्र जनाबे सिद्दीक दी दुनिया का सफर मुका गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हो ने आपका जनाजा पढ़ाया। हजरत असमा बिन्त उमैस हजरत सिद्दीक अकबर की सौजा मोहतरमा ने जनाबे अबू बकर गुसल दिता है। हुजरा आयशा सिद्दीका दे अंदर तेरे नबी दे पहलू दे अंदर जनाबे सिद्दीक नु हमेशा हमेशा वास्ते अल्लाह दे सपुर्द कर दिता गया है। हजरत अबू बकर दे बाद दूसरे खलीफा ने जनाबे फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु। हजरत उमर मुसलमाना दे दूसरा खलीफा नामजद होए ने और शान ते मर्तबा ते मकाम की मिले है। इस कुरान अंदर 22 मकामात ऐसे ने जेड़े मेरे उम्र दी राय दे मुताबिक अल्लाह ने आसमान तो नाजल फरमाए ने। 22 मकामात 22 कुरान की आयत है कि जेड़ा मशवरा उमर ने जमीन ते दिता अल्लाह ने आसमान तो अपना कुरान बना दिता है। अल्लाह अल्लाह सन 23 हिजरी अंदर जनाबे फारूक आजम 10 साल खिलाफत करके आप दुनिया तो तशरीफ ले गए ने। हजरत अली अल मुर्तजा ने आप नु हुस्न दिता के जनाबे सुहैब रूमी ने हजरत उमर दा निमाज़े जनाज़ा पढ़ा दिता है। अगे तीसरा खलीफा खलीफा साल सागा ने जनाबे हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो। पता ते उस्मान कौन है? मेरे आका अलैहि सलाम फरमाया करते सन उस्मान प्यारा ओ मेरा असीम सहाबी है के जिदा हया मैं भी करना वा जिदा हया मुसलमान भी कर देने। उस्मान ओ बंदा है के जिदा हया ते आसमाना ते रब दे फरिश्ते भी कर देने। ओने जनाबे उस्मान मुसलमाना ते खलीफा सालिस और जान दे ओ कौन उस्मान ने जिन्ना मेरे नबी नु हमेशा राजी रखे आए मुस्तफा नु जिन्ना हमेशा रखे आए। एक दिन ना मैं सीरत दी किताब पढ़ रहा सा एक दिन जगां दे पीर अली सलाम अपने घर तशरीफ फरमान ते तीन दिन गुजर गया। किन्ने दिन बोलो किन्ने दिन? तीन दिन गुजर गए ते मेरे नबी दे घर दे चुल्ले विच आगी कोई नहीं बली। तीन दिन गुजर गए मेरे पैगंबर नु खान नु कुछ नहीं लभिया। सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा माँ आयशा फरमा दिया ने पांच दफा एक एक महीना गुजर जाता ते नबी पाक दे घर दे चुल्ले विच आग नहीं सी बलदी। फाके चलते रहिंदे और जामे अरबानिया जान वाले हो यार साडे जो कोई जिन्ना भी मुसलमान गरीब होएगा हर बंदा शाम नु रोटी खा के सौंदा है। यार साडे जो कोई जिन्ना भी कमजोर होएगा अपने बच्चियां नु खाना खिला के सौंदा है। देख लो सारी कायनात दे ताजदार ने सारी कायनात दे सरदार ने ते यार कई कई दिन घर विच फाके चलन ने। एक दिन मेरे आका अलैहि सलाम मस्जिद नबवी दे अंदर आपने ज़ोहर दी नमाज पढ़ाई है ते ज़ोहर दी नमाज पढ़ा के मेरे नबी नु भुख बड़ी लगी है। आप अपने घर तशरीफ ले आए ने आप फरमांदे ने आयशा ले आ कुछ खान नु है ते दे दे। सैयदा अर्ज कर दिया ने सरदार आका खान वास्ते कुछ नहीं घर विच खान नु शै कोई
नहीं ते मेरे आका वापस मस्जिद के अंदर तशरीफ लै गए। आका असर की नमाज पढ़ा के मेरे आका फिर अपने घर आए ने। फरमाया आयशा मैनू भुख बड़ी लगी है, आयशा लिया कुछ खान दे दे। मां आयशा दियां भी अखां डुल पईयां, अर्द कर दिया ने हुजूर घर विच सिवाए पानी दे शै कोई नहीं। मेरे पैगंबर अली सलाम फिर वापस अपने करो, मेरे आका फिर मस्जिद नबवी के अंदर तशरीफ लै गए। आका असर की नमाज पढ़ा के फिर आए, फिर वापस चले गए। असर पढ़ा के फिर घर आए, आयशा मैनू भुख ने बड़ा सताया, कई दिन गुजर गए ने, आयशा कोई खाने का इंतजाम है ते ले आ। अल्लाह दे नबी मैं कुर्बान जावां, घर विच सिवाए पानी दे शै ही कोई नहीं है। यार वेख लो घर किस नबी दा है, जेड़ा इशारा करे ते अल्लाह ओहर पहाड़ नूं सोने दा बना देवे। यार घर किस नबी दा है, जिन्नो इमाम उल अंबिया के आ जांदा है। घर किस नबी दा है, जिन्नो अल्लाह ने सारे जग दा सरदार बनाया। ते कई कई दिन घर विच खान लभदा ही कुछ नहीं। मेरे आका फिर मस्जिद आ गए, हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो, प्यारे उस्मान नू खबरां पहुंचियां। हजरत उस्मान ने आके नबी पाक दे घर दा दरवाजा खटखटा दिता। मां आयशा ने दरवाजा खोलिया, उस्मान कहन लगे अम्मी जी दसो ना घर दे हालात कैसे ने। मां आयशा फरमादियां ने उस्मान जे हकीकत पूछना है, अज कई दिन गुजर गए ने, आमिना दे लाल खान नू कुछ नहीं लभिया। यार सैयदा आयशा दियां भी अखां डुल पईयां ने। फरमादियां ने उस्मान अज कई दिन गुजर गए ने, आमिना दे लाल अली सलाम नू खान नू कुछ नहीं लभिया। हजरत उस्मान सम सम रोन लग पे, फरमांदे ने अम्मी जी वाला मैनू ते दस दे हालात आगाह कर दे। फरमांदे ने अम्मी आयशा साडी की जिंदगी है, असी अपने घरां विच आला खाने खाइए, असी अपने घरां विच आला खुराका खाइए। साडे नबी एक एक लुकमे तो मेरे पैगंबर अली सलाम कई कई दिन भुखिया गुजारन, आप कई कई दिन रोटी दा एक लुकमा भी नसीब ना होए। उस्मान दी अखां डुल पईयां, जल्दी नाल अपने घर तशरीफ लै गया। वक्त दे मुताबक कोई राशन कोई घर दा समान एक बोरा भरिया ते अपने कंधियां ते चुकिया ते लिया के मां आयशा दे कदमां च रख दिता। फरमांदे ने अम्मी आ कबूल करया दे, ते आइंदा कदे हालात देख, आइंदा कदे घर दे हालात ऐसे बन जान ते मैनू दस दिया करो। नबी पाक दे घर दा खर्चा उस्मान कर दिया करेगा। यार जानदे हो ना मेरे पैगंबर अली सलाम कोई तजारत नहीं करते। जदों नबी पाक ने नबूवत दा ऐलान फरमा दिता है ते फिर नबी पाक दियां दीनी मसरूफी हाथ वध गईयां ने। मेरे पैगंबर तजारत करनी छड़ दीती है, आप दियां यारां बीवियां या नौ घर सन मेरे पैगंबर दे, इन्ना घरां दे अखराजात नबी पाक दे सहाबा बर्दाश्त कर दे सन। लोगों मैं दावत ते फिकर देना चाहना, जेड़े लोग तुहानू अल्लाह दा कुरान सुनांदे ने, जेड़े लोग दिन रात दीन वास्ते वक्फ ने, उन्हां दियां जरूरतां दा
ख्याल रखना भी ते मुक्त दियां दी जिम्मेदारी है। जेड़े लोग तुहानू दिन रात कुरान सुनांदे ने, जेड़े उलमा दिन रात दीन वास्ते वक्फ ने, दिन रात दीन दे कम्मां च लगे ने, ओ कारोबार करना चाहन तुसी जो कारोबार करदे हो, क्या उलमा कारोबार नहीं कर सकदे? कर सकदे ने, पर क्यों नहीं करदे? उहनां ते दीन दियां जिम्मेदारियां होंदियां ने। अरे ना उलमा दे अखराजात दा ख्याल रखना ये अवाम उन्नास दा काम होंदा है। हजरत उस्मान ने बोरा भर के समान दा नबी पाक दे घर लिया सुटिया है। फरमांदे ने अम्मी जी आइंदा कदे कोई जरूरत होए ते उस्मान नूं दस्या जे। अल्लाह अल्लाह, मां दी आयशा ने जल्दी ना खाना तैयार फरमा दिता है। अरे इधरों खाना तैयार हो गया, उधरों आमिना दे लाल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करोड़ों बार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर अली सलातो व सलाम अपने मस्जिद चो अपने घर तशरीफ ले आए ना। ए जग्गां दे पीर अली सलाम अपने घर तशरीफ ले आए। ए सैयदा आयशा दा चेहरा खुशी नाल खिलखिला रहा है। आ फरमांदे ने आयशा कोई खान दा इंतजाम हो गया के कोई ना? हुजूर इंजन उस्मान आए सन ते उस्मान ना इन्ना राशन दे के गया जे इन्ना सामान ला के आए ने। ते सोनिया मैं तुहाडे लई खाना तैयार फरमाया। मेरे पैगंबर ने खाना खाधा है ते खाना खा के मेरे नबी जल्दी नाल मस्जिद दे अंदर तशरीफ लै गए। जगां दे वीर अली सलाम ने मां आयशा फरमांदियां ने मैं सोचिया आका खाना खा के जल्दी निकल गया ने, करा हुजूर किधर गया ने? मां आयशा फरमांदियां ने नबी पाक मस्जिद दे अंदर तशरीफ लै गए। आपने जाके इंजना हाथ चुक लैने आसमाना वल और अपने उलमा नू राजी रखिया करो। उलमा तो दुआवां लैण दी कोशिश करिया करो। आ वेख रहा उस्मान नू दुआ मिलन लगी आ। मेरे पैगंबर अली सलाम ने आसमानां दी तरफ निगाहां चुकियां ने। आ फरमांदे ने अरशां वाले आ रब्बा मेरा उस्मान मेरा इन्ना ख्याल रखदा है। अल्लाह मेरा उस्मान मेरे घर दियां जरूरतां दा ख्याल रखदा है। ए अरशां वाले आ रब्बा मैं उस्मान ते राजी आं ते अरशां वाले आ तू भी राजी हो जा। अल्लाह मैं उस्मान ते राजी आं ते मालिक सोनिया तू भी मेरे उस्मान ते राजी हो जा। मेरे भाई मेरे बरादर यारे केड़े लोग ने जिन्ना अल्लाह ते ओदे रसूल नू राजी रखिया। रजी अल्लाह ताला अन्हो मेरे पास पैगंबर अली सलाम फिर एक वक्त आया हजूर अली सलाम दे बाद खलीफा सालिस जनाबे उस्मान 12 साल खिलाफत की। किन्ने साल बोलो? किन्ने साल? 12 साल तक हजरत उस्मान मुसलमाना दे खलीफा सालिस रहे ने। बार बाजार च सफा है ने सामने। हां ठीक, ओ सामने बिल्डिंग च लोग गल बिठा दे। हुजूर अली सलाम आप दे सहाबी 12 साल जनाब उस्मान खलीफा रहे। आखिर हजरत उस्मान भी शहीद हो गया ते चौथे खलीफा बन गया ने जनाब अली अल मुर्तजा हैदर करार शेरदा जनाब अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु। ते जगत वीर अली सलाम दे खलीफा है चार जनाब अली बन गया ने। कौन अली अल मुर्तजा ने जिन्ना नु शेर खुदा के जांदा? कौन अली अल मुर्तजा ने जिन्ना नु पैगंबर अली सलाम दी दमा दीदा अल्लाह ने शरफ अता फरमाया है? और अली भी अली ने सुभान अल्लाह ओए अली दियां तरपों नु तुहानू पता ने इस बात दा कि हजरत अली बचपन अंदर नबी अली सलाम दे कोल आ गए सन।
अली उल मुर्तजा दियां तरबीयतां कीतियां ने ते मुहम्मद मुस्तफा ने कीतियां ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक दिन ना जनाबे अली उल मुर्तजा घरों बाहर तशरीफ ले आए, हाय हाय सामने ना एक सवाली आ गया, कहन लगा जी मैं अल्लाह दे नाम का सवाल करना ते रब दे नाम का मेरे वास्ते कुछ खर्च करो, ते जदो रब दे नाम की आवाज होए ते फिर किसे नू मोड़ना चाहिदा। जदो अल्लाह दे नाम का कोई सवाल करे ना भैया काम अल्लाह दे दीन दा अल्लाह दी रज़ा दा अल्लाह दे दीन दा मामला उठे फिर मुसलमान पिछा नहीं रह सकता। क्या लगा दी अल्लाह दे नाम दा मैं तुहाडे कोल सवाल करना। हजरत अली ने अपने बेटे हसन नू बुलाया हुसैन नू बुलाया रजी अल्लाह ताला अन्हुम फरमांदे ने हसन हुसैन जी अबू जी फरमाया जाओ ना अपनी अम्मी फातिमा नू जाके आखो मैं ना घर फला तकिए थले छे दिरहम रख के आया। किन्ने दिरहम? छे दिरहम रख के आया ते मैं ओ घर वास्ते रखे सन ले आओ अल्लाह दे राह विच देने पै गए ने ते हसन हुसैन जल्दी ना दौड़े जांदे ने कहन लगे अम्मी जी अबू जी ने घल्लिया छे दिरहम ने तुहाडे कोल पुत्र खरीया ते अम्मी जी अबू जी अल्लाह दे राह विच देन लगे ने ते सैयद फातिमा फरमांदियां ने पुत्र हसन पुत्र हुसैन पुत्र जान दियो ना अपने अबू नू एक गल जाके आखिया दे अबू जी साड़ी अम्मी आंदी है घर विच आटा खत्म होया है ए छे दिरहम ते मैं तुहानू आखिया सी आप इन्हां दा आटा मंगवावांगे कई दिन गुजर गए ने खाण नू कुछ नहीं लभिया आटा मंगवा लांगे चलो कोई दो चार डंग लंघ जाणगे। हजरत हसन ते हुसैन दौड़े गए कहण लगे अबू जी अम्मी जी दा पैगाम आया ओ छे दिरहम ते तुसीं आटे वास्ते रखे ने ते आटा कित्थों आएगा। फरमांदे ने हसन हुसैन अपनी अम्मी नू जाके आखो ओ छे दिरहम भेज दियो ओ ते मैं अल्लाह दे राह च देन लगा आटे दा इंतजाम साडा रब आपे ही फरमा देगा। आटे की परवाह नहीं करनी है बस रब नाल तिजारत करनी है। हसन हुसैन जल्दी नाल गया सैयदा फातिमा ने छे दिरहम जनाबे हसन हुसैन दे हवाले कर दिते ने ते एना हजरत अली ने छे दिरहम अल्लाह दे राह च कुर्बान कर दिते ने। अजे उत्थे ही खलोते ने इधरों एक बंदा ना ऊंट लैके आउंदे है बड़ा सोहना ऊंट जवान। हजरत अली फरमान लगे ऊंट बेचना है ऐ जी बिल्कुल बेच देंगा किन्ने पैसे लेने हैं कहन लगा जी मैं 140 दिरहम दा बेचना है। किन्ने दिरहम दा बोलो एक किन्ने दिरहम दा 140 दिरहम दा। हजरत अली कहन लगे इत्थे ऊंट बन दे ते शामी आके पैसे ले दे। कहन लगा जी ठीक है इतमास ही ना वगरना साड़ी हालत इथे खैर ना कर्जा लेके वापस कोई नहीं देंदा ओ आंदा दे सही एक दफा फिर तू लेंदा जानी ते मैं देंदा जानांगा लभदा रमी कित्थों लभना है साडा अंदाज कुछ और है। हजरत अली कहन लगा भी ऊंट बन दे शाम नू पैसे लै दिया ये तुर गया। हजरत अली अजे उथे ही खलोते ने अगे पिछे नहीं गया ओए देखे आजे रब नाल तिजारत करो ते सही रब रहमतां दे दरवाजे खोल देंदा है ओ ठेका मारो ते सही किते रब नाल तिजारत करके देखो ते सही ना। हजरत इधरों ना एक बंदा होर आ गया ते आके ना इंज ऊंट नू वेखन लग पिया कहन लगा भाई ऊंट बड़ा सोहना है माशाल्लाह ए किहदा ऊंट है। हजरत अली कहन लगे जी मेरा ऊंट है सरकार वेचना दे
बिल्कुल वेख देंगे किन्ने पैसे लेने थे। हजरत अली फरमाते ने मैं 200 दिरहम ले, किन्ने सौ खरीदया किन्ने दे 140 दा खरीदया ते बेचना किन्ने दे पता ये लगता है जायज मुनाफा लेना जायज तिजारत कारोबार अंदर मुनाफा कमाना जायज कोई हर्ज नहीं अपना तय करके मुनाफा कमान च कोई हर्ज नहीं भाई आ चीज मैं इन्हें भी फरोख्त करनी है। हजरत अली ने 140 का खरीदया 200 का बेच दिता। उन्होंने कह लगे लिया भी पैसे कट, उन्हें 200 दिरहम बढ़ा दिता। 140 दिरहम जिदे को खरीदया ओनू भेज दीते ने बाकी किन्ने बजे किन्ने बजे थोड़ी जेब च लगता 60 भी कोई नहीं किन्ने बजे बाकी बजे 60 घर कल दीते। कह लगे फातिमा अल्लाह रब ने आटे का इंतजाम फरमा दिता है सरकार तुसा दे 6 दिरहम लेके गया साजे ये 60 कितों आए ने फरमाते ने मन जा बेला हसनत फालहु अशर अमसालहा। कह लगे हे फातिमा अल्लाह दे कुरान दा वादा रब दे राह विच एक दोगे ते अल्लाह 10 आता फरमाएगा। मैं 6 दिरहम रब दे राह विच दिते ने ते अल्लाह ने बदले च मेनू 60 आता फरमा दिते। मेरे भाइयो मेरे बरादर ए खलीफा चहारम जनाब अली सुल्मुर्तजा ने ओ ए ओ पैगंबर दे सहाबा ने के जिन्ना नु नबी दे 4 खलीफे ते जिन्ना नु खुलाफा राशिदीन कहा जाता है। अल्लाह को दुआ है अल्लाह इन्ना नबी दे सहाबा दी सीरत दे मुताबिक सानू अपनी जिंदगी गुजारन दी तौफीक अता फरमाए और अल्लाह अपने दीन दी सानू सारे अल सही समझ अता फरमाए। صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين।